हेलो गाइस, लेटेस्ट अपडेट। अपनी ZX 10R की 150 की स्पीड पे ब्रेक निकल गया। सोचो 150 की स्पीड पे ब्रेक निकल गया। और जब मैंने ब्रेक लगाया तो ब्रेक लगा ही नहीं। इंजन ब्रेकिंग से मैंने अपनी बाइक बचाई, वरना यार मैं इस हाईवे पे ठुक चुका होता अभी तक। भाई खुदा का लाख लाख शुक्र है जो मैं बच गया। अब लेके चलते हैं इसे रिपेयर नारायणा, कहीं भी ले चलते, रेड लाइन वगैरह मिलते हैं, देखते हैं। यार बेड की तो हालत ही खराब हो गई यार।